सर देखिए 64 साल की उम्र में डंड बैठा हुआ है आपको, चलिए खूब चल सकते। बढ़िया तरीके से। तो सर क्या रेट? सर थोड़ा सा ये बताएं आप कहाँ से? मैं चित्रकूट से, यूपी चित्रकूट जिला ही। अच्छा, आप चित्रकूट से? जी जी। मैं तो ये नहीं समझता। नहीं सर, चित्रकूट से हूँ ना मैं। चित्रकूट से हैं। चित्रकूट से। तो सर ये बताइए, आपने हमारे यहाँ आके ट्रीटमेंट लिया जी। और आप कितने समय से बीमार थे? ये दर्द 2 साल से था सर। 2 साल से था? जी। और 2 साल से ऐसा लगता होगा कि मेरी बॉडी अब जाम होती जा रही जी है। जी, काफी दवा आपने पी। देखिए, मैं इस उम्र में, कितनी उम्र है आपकी? मेरी 64 साल है। 64 साल है। देखिए मैं आपको 64 साल में इनके हैंड दिखाता हूँ, जो अगर मैं चेक करता हूँ तो बहुत से लोग कहते हैं मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये मेरे हैंड बिल्कुल ठीक है। ठीक है। ये देखो, पहले ये हैंड देखिए, इनके जो जवानी में अभी बुढ़ापे के मजे जवानी में लेंगे। जी। ठीक है, देखो इनके ऐसे हाथ कर लो, कोई दर्द नहीं। ये ऐसे हाथ कर लो, इनके कोई दर्द नहीं। ऐसे हाथ कर लो, इनके कोई दर्द नहीं। सर ऐसे ही है ना? और बिल्कुल सीधे हाथ करा लो, कोई दर्द नहीं। देखो ये पीछे चले गए इनके, ये ठीक है, ये जाम हो जाते हैं, सर्वाइकल बन जाता है, तो ये शोल्डर जाम होते हैं। अब कोई इनकी न कोनी जाम, न हाथ जाम, न कोई चीज जाम, कुछ नहीं ठीक है, कुछ नहीं। अच्छा सर ये बताइए, और जैसे आप पैरों की आप बताएं, घुटनों में जो भी प्रॉब्लम है वो आप बताएं। जी, मेरी L4 L5 और S1 में जो है ब्लॉकेज था, जी सिल्बिटिस था। जी जी उससे मेरे पैरों में दर्द होता था, कमर में होता था बहुत ज़्यादा। जी जी। तो इससे बहुत ज़्यादा परेशान था मैं, तो इससे यहाँ आने से मेरे को बहुत राहत मिली है और काफ़ी आराम मिला है। हाँ, काफी ठीक है। अच्छा थोड़ा सा सर ये बताएं, जी। जैसे आपको क्या किसी ने ऑपरेशन की सलाह तो नहीं दी? हाँ दी थी सर, दी थी। ऑपरेशन बोले ऑपरेशन कराया? जी जी। तो आपको ये एहसास हुआ कि इस उम्र में अगर मैंने ऑपरेशन कराया तो हो सकता है मुझे दिक्कतें भी और बढ़ जाएं, समस्या बढ़ सकती और है। हो सकता है मैं ठीक हो जाऊँ। हाँ जी। मतलब मन में थोड़ा सा वो रहता है कि ऑपरेशन में आपने देखा होगा कम कामयाबी मिल पाती है, कामयाबी मिलती है। कम कामयाबी मिलती है, इसलिए इस उम्र के हिसाब से आपने ऑपरेशन नहीं कराया। आपने हमारी वीडियो देखी जी जी। और वीडियो देखने के बाद आपने पूरे रूप से भरोसा किया 64 साल की उम्र में, जो नए नए बच्चे नहीं करते। भरोसा किया। तो जब आपने भरोसा किया तो आप थोड़ा सा देखिए, इस उम्र में थोड़ा डंड बैठक मार के दिखाया मुझे, क्योंकि बैठने का आपने इंग्लिश सीट में बैठते होंगे पहले? जी जी, बैठते थे। इंग्लिश सीट में बैठते होंगे, घुटनों में भी दर्द आता होगा? आता था सर। देखिए 64 साल की उम्र में डंड बैठक हुआ है आपने, और चल तो कुछ दे सकते हैं, चलिए खूब चल सकते। बढ़िया तरीके से। तो सर क्या रिटायर हैं आप किसी से? नहीं, रिटायर हुए सर, फौज में थे। अच्छा आप फौजी हैं? जी जी। अच्छा सर मैं माफी चाहूंगा, नहीं मैंने सर, तकलीफ दी हो? नहीं सर, कोई तकलीफ नहीं सर, बहुत क्योंकि आप अच्छा। फौजी आदमी हैं, आप भी अच्छा। देश के रक्षक हैं। अच्छा लगा सर आपके यहाँ। अच्छा लगा? जी जी, बहुत ठीक है बढ़िया, सर, बैठिए। अच्छा लगा। तो आप बस साहब, सर अगर मैंने आपको कोई तकलीफ दी हो, नहीं। देखिए आप देश के रक्षक हैं, नहीं सर, तो मैं आपसे माफी चाहूंगा। कोई तकलीफ मैं नहीं। यही कहूंगा सर, आप अपने जैसे फौजी भाई हैं, जी जी। ये जो रिटायर हो सके, जो कमर दर्द से परेशान जी है, जी सर्वाइकल जी, से उनको मैं मैसेज दूंगा। घुटनों से जी। परेशान है, या किसी जी। जॉइंट से परेशान है, जी जी। या साइटिका से परेशान है, या थायराइड से परेशान है, जी। या गठिया से परेशान है, जी। या ब्लड प्रेशर से परेशान है सर, या उन्हें अटैक आ गया फिर नहीं आएगा, जी जी। और सर वेरिकोस वेन्स हो जाते हैं वो भी हम ठीक करते हैं, और सर किसी को मतलब ये चक्कर आते हैं वो भी हम ठीक करते हैं, उल्टी जैसा लगता है वो भी ठीक करते हैं, पेट में कोई गड़बड़ी होती है वो भी हम ही ठीक करते हैं, और एबीएन होते हैं सर ये भी ठीक करते हैं। देखिए सर आपको एक कुल्लू में कोई भी दर्द है तो नहीं सर, कमर में है, नहीं, घुटनों में सर है कहीं, नहीं नहीं, यहाँ कहीं दर्द है नहीं, तो आप अपनी तरीके से आप मैसेज आप अपने आप दें। हाँ, मैं यही मैसेज देना चाहूँगा कि जिसको भी ये परेशानियाँ हैं जो डॉक्टर साहब ने बताया, आकर के भरोसे से इलाज लीजिए और उसमें कामयाबी मिलेगी, और किसी प्रकार का कोई यहाँ पर वो नहीं है। अच्छा इलाज, अच्छा थेरेपी देते हैं जिससे कि काफ़ी आराम मिल जाता है मरीज को। जी जी। और अपने देश के फौजी भाइयों से, हाँ, फौजी भाइयों से भी मेरा कहना है कि जो भी परेशानी में हो यहाँ आए और अपना ट्रीटमेंट लें, यहाँ से थेरेपी करवाएं, और बढ़िया इससे इलाज होता है इसमें से। और आप खुद रिटायर्ड फौजी हैं और चित्रकूट से हैं? जी हाँ, चित्रकूट से मैं तो रिटायर। आप सर देखिए, आप हमसे बड़े हैं, अपना इलाज करें जी जी, और उससे कामयाबी मिलेगी उनको। बिल्कुल। क्या नाम है, सेवा लेना चाहें आप? जी जी जी। हम वो सेवा आधी रात देने को तैयार हैं। आप खुश रहें जी। और ऐसे ही दुआ देते रहें और ऐसे ही चलते रहें और ऐसे ही खुश रहें, ठीक है सर? जी हाँ। कोई भी दिक्कत होती है सर, उसके लिए तुम्हें पता ही है, हम तो ठीक है देते हैं, सर, कोई परेशानी। बिल्कुल सर।